हाँ सासू माँ, तू मेरे साथ जादू में भरा नहीं पाई और मुझे सासू सासू कहने लगी, किस वजह से, क्या कारण है? सासू माँ, मुझे पहचानने में भूल हो गई, मैंने धोखा से आपके साथ मैंने लड़ाई की माँ, आप मुझे क्षमा कर दीजिए, मैंने आपको पहचान गई, आप मेरी सासू माँ है, क्योंकि आपकी बेटा से मैंने 3 महीना 13 रोज से प्रेम कहानी कर चुकी हूँ माँ। राजकुमारी, जब मैं तुम्हारे महल के अंदर जब उसी टाइम प्रवेश की थी, मैंने चारों ओर नजर खिलाकर देख ली, तूने मेरा बेटा को लोहे के पिंजरा में सुगा के रूप बनाकर तू रखी है, मैंने उसी समय पहचान ली। तो ठीक है राजकुमारी, तूने मुझे सच में पहचानी कि तुम्हारी बड़ी सासू नागिन सोना हूं, लेकिन राजकुमारी यहाँ पर मैंने तूने मुझे बेबस कर दी। चलो ठीक है, जैसे तूने मुझे सासू मान ली हो तो लो मैं तुम्हारी तुमको भी वचन देती हूँ कि जिस दिन तुम्हारी नटवर से शहर मोहब्बा जाऊंगी उस दिन तुम्हारी डोली में साथ लेकर जाऊंगी। जाओ ठीक है सासू माँ, जाओ तुम अपनी महल की ओर चली जाओ, मैं बेटा को लेकर मैं देवर जी को पास जा रही हूँ। जाओ जाओ राजकुमारी, मैं अगर गुस्से में ज्यादा आकर की आक्रोश में आ जाती तो मैं तुम्हारी यहाँ नटवर घर को भस्म कर देती, लेकिन नहीं, मुझे तो बेटा पाना था, यहाँ तो कुछ करना नहीं था। चलो बेटा, चलो आज तुम्हारा पिताजी ने तरफ तरफ की रो रहा कि तुम्हारा पिताजी नट और मैं नट्टी को भेस बना करके किला नटवर में आई, चलो अपने पिताजी से मिलो। भाभी जी गई गोदना गोदने के लिए, अभी तक वापस नहीं आई, ना जाने बेटा मिला या नहीं मिला, कोई पता नहीं। भाभी तुम कहाँ रह गई? एक बार आ गई, आ गई, बेटा मिला, मिल गया, कहाँ? यहाँ लीजिए ना देवर जी। ए भाभी, मैं जानता हूँ देवर भाभी में मजाक होता है, लेकिन मुझे ऐसा मजाक अच्छा नहीं लगा। ए देवर जी, मैं भी जानती हूँ कि देवर भाभी मजाक चलता है, लेकिन हर वक्त नहीं, समय से। मतलब ये है कि आप ये पिंजरा में सुगा देख रही हैं, ये सुगा नहीं, ये बेटा है। जब मैं राजकुमारी को महल में प्रवेश की, राजकुमारी को महल में मैंने देखी कि उसके महल के अंदर 101 पिंजरा सोने का लगा था, अच्छा, जिसमें एक पिंजरा लोहे का लगा था। बेटा को इसी लोहे के पिंजरा में बंद कर दिया था। क्या ये बेटा है? हाँ देवर जी, जब तुम जादू से जीत कर लाई है तो एक बार मेरा बेटा से मिलाओ तो। क्या मैं बेटा को पक्षी को तन छोड़ा करके मनुष्य के तन बना दूं? हाँ। तो ठीक है देवर जी, मैं अभी बेटा को पक्षी को तन छोड़ा करके मनुष्य को तन बनाती हूँ। जय माँ काली, कलकत्ते वाली तेरी बचन जय ना खाली, जय खाली तो कौन कहेगा काली। बेटा सुनो हमारी बात।
चलो वो हबियारा डाले कर जाएंगे नगर मोहबा भाभी जी देवर जी बेटा मिल गया मिल गया मोहबा चलो मोहबा चलो हाँ ए देवर जी यहाँ पर मैं कौन चोर नहीं जो बेटा को मैं चुरा कर ले जाऊंगी मतलब मतलब ये कि जब यहाँ से बेटा को लेकर जाऊंगी हाँ। तो साथ में पुतलू को भी लेकर जाऊंगी हाँ मैं जो कह रही हूँ सच कह रही हूँ देवर जी नहीं समझा इसी बेटा को कारण ने राजकुमारी चंदा से मेरे साथ जादू में वार किया था अच्छा। जब जादू में फड़ा नहीं पाया तो राजकुमारी चंदा मेरी पैर पकड़ने लगी सासु सासु कहने लगी मैं तो वहाँ बेबस हो गई मैंने तो बचर हार गई हूँ देवर जी क्या तुमने पुतहु स्वीकार कर लिया हाँ मैं स्वीकार कर ली ये बताओ दुल्हन कैसी है देवर जी हाँ। दुल्हन तो बहुत अच्छी है थोड़ा पतली है अरे पतली से क्या मतलब है देखने में कैसी है बहुत अच्छी है अच्छी है ना हाँ भाभी ये उदल का राजनीति है क्यों नहीं जिसको किला को ऊंचा देखा घोड़ा बिंदल को नाल से नीचा करवा दिया जिसको घर में सुंदरी कन्या देखा उसको डोली ताज जबरदस्ती पापा ले गया क्यों नहीं देवर जी मैं इसी बात भैंसा सिंह से डोली मांगने जा रहा हूँ शहजे डोली दे दिया तो ठीक है नहीं तो रात को दिन तलवार चलेगा मुझे कोई कम नहीं है जा बेटा ठीक है देवर जी तुम लड़ाई में आना जाओ जाओ दुल्हन के पास जाओ भाभी देवर जी ठीक है मैं इसी बगीचा में रहती हूँ मैं भैंसा सिंह से मिलने जा रहा हूँ ठीक है आप जाइए नहीं जाइएगा आप लोग 10 बजे रात तक तो प्रोग्राम चलते रहेगा कोई हिलिएगा तो अच्छा नहीं होगा और राम अवतार जी शादी के लिए आप धोती साड़ी सारा विधि विधान को साथ आप लोगों को सामने शादी दिखाया जाएगा राम अवतार जी से आग्रह है जो शादी का जितने सामग्री हो उपलब्ध कर दे नहीं तो जाते जाए शादी हो गए आज बहुत दिनों की बात शहर कर्नाटक पर कैसे याद आ गया तुम शहर भाभा का शुभ समाचार बताओगे बहुत अच्छा है रहना चाहिए अच्छे कुशल में माँ देवर देवी है अच्छे कुशल में भैया अमर पति आला है अच्छे कुशल में भाभा का जनता है रहना चाहिए भैसा सिंह फिर आना कहाँ हुआ क्या कोई मदद चाहिए रुपया पैसा चाहिए सोने चांदी चाहिए सैनी फौजी चाहिए कुछ नहीं तो आने का कारण सुनने में आया है तुम्हारा नटवर्गर को भीतर तुम्हारा एक बहन कुमारी है इससे तुम्हें क्या लेना देना है अपना बहन को बूढ़ी बना करके रखेंगे हाँ। तुमको इससे क्या लेना देना है भैसा सिंह हरमजादे खाना मैं खिलाता हूँ वस्त्र मैं दे रहा हूँ जान पर तुम्हें है क्या मेरा मोहब्बा को अंदर मेरा बेटा इंद्रजीत को
तुम्हारा है। अच्छा अब हुआ ना, मैं रिश्ता मांगने आया हूँ। तुम हमसे रिश्ता मांगोगे? हाँ। जो बोल दिया बोल दिया, फिर वापस नहीं बोलना। तुम जानते हो अच्छा मेरे बहन क्यों कुमारी अभी तक है? मेरा तीन प्रतिज्ञा कोई माई का लाल पैदा नहीं ले आया हिंदुस्तान भारत को अंदर। हाँ। बड़े बड़े प्यादा बड़े बड़े पीर शहर कर्नाटक में आ गया। अच्छा देखते हो मरबा में लाइन लाइन से झूल रहा है, कोई माई का लाल प्रतिज्ञा नहीं पूरा कर सका। कैसा प्रतिज्ञा? कथा चोर में कीर्ति सागर जो कोई झूठ से भर देगा उन्हीं को सा मेरा बेटा भरेगा। तुमको बेटा? अच्छा सुनते जाइएगा। मेरे बंगले पर 360 साल का एक चंदन का विशाल पेड़ है। जो दूल्हा ऊपर देखेगा नीचा काटेगा उन्हीं को सा। रे मेरा बेटा काटेगा। बाबा भर से फौजदारी करते हो रे। तुमरे जैसा बेटा था बाबा को धन विस्मित हो गया, हाथी रख रहा था हाथी भी मर गया, और जंजीर लेकर के तुमने जैसा पोता रे, बेटा उदल नहीं पैदा किया मेरा बेटा। तीसरा भैंसा सिंह के एक बाजू में है, कोई माई कलर पैदा लिया इस भारत के अंदर तो कड़ी मुकाबला भैंसा सिंह से करते। मैं उन्हीं को साथ शादी रचा। एक एक प्रतिज्ञा पूरा हो जाएगा तुम्हारा। ये भी सुन लो, तुम मेरा प्रतिज्ञा भी पूरा करोगे तो तुम्हारे साथ रिश्ता मैं ता जबरदस्ती रिश्ता जोड़ूंगा। खंजर दे दो मुझको हाथ, क्या लड़ता है इनको शान, खंजर दे दो मुझको हाथ, क्या लड़ता है साथ खंजर दे दो मुझको हाथ, क्या लड़ता है इनको शान, खंजर दे दो मुझको हाथ, खंजर दे दे दे। जो कुत्वा छागा चारा नागा लंबा वो मतलब का था यार, वो तो भाग गया। तुम इतने बड़े मासूम बच्चा एक कुरुक्षेत्र में आ गए हो, चले जाओ, समझ गया? काल को महाकाल भैंसा सिंह है, कहीं मारा जाओगे हेरे मैया रो दीजे मोती में लोगे तो हे मैया रो की मोती मालो सिंह को प्यार गोटिया बसून होती तुमको मैया समझ गया।
हो सकता है भैंसा सिंह हाथ से मर जाओगे। तुम्हारे शकल में देखता हूँ पान को पत्ता तरह, मेरा सीना में दर्द हो रहा है। अच्छा तुम चली जाओ। ए! दूसरे की मौत के बारे में सोचते हो? कभी अपने मौत के बारे में सोचा है? हरम जावे। मौत के बारे में मैं चंदेला वंश में जन्म लिया हूँ। आपका मैंने राजपूत। अच्छा मरने से डरता हूँ। हरे मरने को पाती जोगा भैया मोर, हरे मरने के पाती झुलता भैया। लड़का सुनो, मरने से कब मैंने समझ गया, मैंने समझ गया। लात का देवता बात से नहीं समझेगा, लात से ही समझेगा। आया चंदा को दीवाने दर्द टुकड़े टुकड़े तेरे, आया चंदा को दीवाने दर्द टुकड़े टुकड़े तेरे, आया चंदा का दीवाने दर्द टुकड़े